मातृभूमि न्यूज मातृभूमि आवाज मातृभूमि के लिए પત્નીના પૂર્વ પ્રેમી જોડે બદલો લેવા માટે એક પોલીસ કર્મી એક અવતરુ રચીને બી જીવતા કારતૂસ પૂર્વ પ્રેમીના ગાડીમાં કોઈ અજાણ્યા વ્યક્તિ પાસે મુકાવી દીધા બાદમાં જે વ્યક્તિ જોડે કારતૂસ મુકાવ્યા તેની પાસે જ પોલીસ કંટ્રોલ રૂમમાં જાણ કરાવીને ખોટો કેસ દાખલ કરાવીને ષડયંત્ર રચ્યું જ્યારે પોલીસે તપાસ આરંભી તો પોલીસ કર્મીના કાવતરાનો પર્દાફાશ થયો ઉમરા પોલીસ સ્ટેશનમાં આર્મ્સ એક્ટ અંતર્ગત નોંધાયેલા ગુનામાં ચોંકાવનારી હકીકતો સામે આવી છે જેમાં એક પોલીસ કોન્સ્ટેબલ પતિએ પોતાના પત્ની અને બેંકમાં કામ કરતા સિનિયર મેનેજર વચ્ચેના પ્રેમ સંબંધનો બદલો લેવા માટે સંપૂર્ણ કાવત્ર રચ્યું હતું ઘટનાને શહેરમાં ચકચાર મચાવી દીધી છે ઘટનાઓ ડિસેમ્બર બે હજાર ચોવીસના રોજ ઉમરા પોલીસને જાણ મળી હતી કે ગોળધોર રોડ પર બેઝ પાર્કિંગમાં એક એક્ટિવા મોપેડની ડિકીમાં શંકાસ્પદ ચીજ વસ્તુ છે ડિક્કી ખોલીને તપાસ કરતા એસ એલ આર રાઇફલના બે કારતુસ મળી આવ્યા હતા મોપેડના માલિકને પૂછપરછમાં આ કારતુસ વિશે કોઈ માહિતી ન હોવાનું જાહેર થયું અને ઉબરા સ્ટેશનમાં આર્મ્સ એક્ટ હેઠળ ગુનો દાખલ કર્યો પોલીસ તપાસમાં ખુલાસા થયો કે ફરિયાદી અને બેંકમાં તેની સાથે કરતી મહિલા વચ્ચે પ્રેમ સંબંધ હતો આ મહિલાના પતિ અશ્વિન ચાંદે નાગપુરમાં પોલીસ કોન્સ્ટેબલ છે અને તેઓ આ સબંધને લઈને નારાજ હતા જેથી બદનામ કરવાને ફસાવા માટે આવું કાવતરું રચ્યું હતું कुमरा पुलिस स्टेशन में की हद में एक सौ नंबर का कॉल आया था कि घोड़दौड़ रोड पे जो तो बैंक ऑफ बड़ोड़ा का ब्रांच है उसके पास में एक बाइक खड़ी है वो स्कूटी जो है वो संवेदनशील है स्कूटी तो वहाँ पुलिस जाके देखा तो स्कूटी का नंबर जी जे इक्कीस बी एन सेवन जीरो फोर नाइन था और ये स्कूटी की जब ओनरशिप की तपास की गई तो ये धन बिहारी पारसनाथ तिवारी करके एक व्यक्ति है जो बैंक ऑफ बड़ोड़ा में सीनियर मैनेजर है तो उसकी हाजिरी में स्कूटी को चेक किया गया तो स्कूटी में से दो लाइव कारतूस बरामद हुए तो हमारे तुरंत वहाँ पे हमारे हेडक्वार्टर से जो आर्मर है उनको बुलाया गया कि कौन से आ, वेपन के ये कारतूस हैं तो उन्होंने वेरीफाई किया कि जो एस वेपन है उसके ये दो लाइव राउंड है वो वहाँ पे स्कूटी की डिक्की में से ये बरामद हुए तो ओनर से इस विषय में पूछताछ की गई तो ओनर ने बताया कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता है और मैं बैंक में नौकरी करता हूँ इतने टाइम से मैं यहाँ पे सीनियर मैनेजर हूँ तो उससे पूछा गया कि आप पे आपको अगर किसी पे शक है कौन ऐसा कर सकता है तो आ, जो फरियादी है इस मैटर में मिस्टर धन बिहारी ये जो मैनेजर है इसने बताया कि सर मेरे ही बैंक में काम करने वाली एक कलीग है उसके साथ तो, इसका अफेयर था और ये धन बिहारी भी, भी मेरिड है और जो कलीग है वो भी मेरिड है तो इन दोनों ने थोड़े टाइम पहले डिवोर्स फाइल किया अपने अपने हस्बैंड वाइफ के साथ में तो जो धन बिहारी है उसका डिवोर्स का मैटर अभी भी पेंडिंग है और जो लेडी है साथ में कलीग थी उसने अपने पति के साथ डिवोर्स फाइल किया था लेकिन बाद में उसकी पति से सुलह हो गई और उसने धन बिहारी को साइड में करके अपने पति के साथ सुलह कर ली और विड्रॉ कर लिया उन्होंने अपना डिवोर्स का अपील तो उसका हस्बैंड जो है वो लेडी का वो नागपुर पुलिस में कॉन्स्टेबल के रूप में तैनात है और उस पर उसने बताया कि मुझे उस पर डाउट है तो वो कॉन्स्टेबल भी यहाँ सूरत में आया हुआ था तो उसको बुला के पूछताछ की गई दोनों को क्रॉस वेरीफाई किया गया तो थोड़ी देर बाद में जो नागपुर पुलिस का कांस्टेबल है वो टूट गया और उसने बताया कि ऐसे ऐसे इस तरह से मैंने ये प्लान किया था कि इसने मेरा जीवन ख़राब करने की कोशिश की मेरी वाइफ के साथ इसका अफेयर रहा और इसने मेरी वाइफ को भड़का के मेरे खिलाफ़ डिओस का अप्लीकेशन फाइल करवाया वो हालांकि उसने विड्रॉ करवा लिया है तो मैं इससे बदला लेना चाहता था और इसीलिए दो एस के लाइव कारतूस जो है वो इसकी स्कूटी की डिग्गी में उसने एक व्यक्ति जिसको ये जानता है सोहेल सलीम खान उसके द्वारा द्वारा पे रखवा दिए और सोहेल को ही जो पुलिस का कांस्टेबल है उसका नाम अश्विन बंसीलाल चांदे है उसी ने सोहेल को बोला कि ये दो कारतूस तुम रख के सौ नंबर पे फोन करके चले जाना तो उससे पूछा ऐसा क्यों किया गया तो वो अपनी पत्नी का प्रेमी था उसको झूठे मुकदमे में वो फंसाना चाहता था इस वजह से उसने दो लाइव कारतूस वहां पे रखे लेकिन उमरा पुलिस स्टेशन की टीम है इन्होंने एफ करने से पहले आरोपी बनाने से पहले उससे पूरी पूछताछ की दोनों से क्रॉस वेरिफिकेशन किया तो क्रॉस वेरिफिकेशन में ये सामने आ गया कि ये जो सीनियर मैनेजर है ये लाइव कारतूस मेले इसमें इसकी कोई गलती नहीं है और ये सब जो किया है ये वो पुलिस कांस्टेबल ने ये दो कारतूस रखवाए हैं पुलिस कांस्टेबल से पूछताछ की गई कारतूस के संबंध में तो आरंभिक उसने बताया है कि जब वो ट्रेनिंग में था तो वो लोग गढ़ चिरोली गए थे और वहाँ से उसने क्योंकि वो नक्सलाइट एरिया है तो बोला सर वहाँ फायरिंग में कोई काउंटिंग नहीं हो रही थी हमारे कारतूस की तो वहाँ से हमने दो कारतूस लिए थे तो अभी हम तथ्यों की जाँच कर रहे हैं कि वो सही बोल रहा है या गलत बोल रहा है तो वहाँ उनके नागपुर में कमिश्नर सर है उनको ऑफिशियली यहाँ से इन्फॉर्म किया जाएगा और उमरा पुलिस स्टेशन की टीम है उसकी तत्परता से एक निर्दोष आदमी है उसके खिलाफ गलत एफ होने से बची है और निष्पक्ष तो समय माँ मातृभूमि न्यूज ओटीटी टी टी प्लेटफॉर्म सिटी में केबल नेटवर्क साथ ही जोड़ा तो जोता रहो मातृभूमि न्यूज